मकान 2.5 लाख रुपए में बन के तैयार हुआ है। इस पे छत डलवानी बाकी है। इधर पिलर है, ये कट बरंडा है 15 बाई 15 का और ये 20 बाई 11 का रूम है, आप देख सकते हो। और ये 15 बाई 11 का ये रूम है। बांस लगी हुई है। कुल टोटल 2.5 लाख का खर्चा है इस मकान में। ये सिटी के लिए